सब भाई ठीक ठाक खैरियत से होगी जी। मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जी। आज बर्ड शॉप पर आया हूँ जी, बर्ड खरीदने परचेज करने। ये देखिए, ये हफीजाबाद की इसकी लोकेशन है जी। और उसमें दोस्तों क्या है, ये कबूतर देखिए और ये सब